बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपको बताते चलें कि बरतानिया में खांसने को जुर्म करार दे दिया गया है। तो मज़ीद तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल के न्यू मेहमान हैं तो अभी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें बिना किसी तकलीफ के। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बरतानिया में जानबूझकर खांसना जुर्म करार दे दिया गया है। तफसीलात के मुताबिक बरतानवी हुकूमत ने मुल्क में जानबूझकर खांसने को जुर्म करार देकर 2 साल कैद की सजा का इंदिया दे दिया। पुलिस अफसरान और तिबी अमले की तरफ खांसने वाले अब कानून के शिकंजे में आएंगे। बरतानवी मीडिया का कहना है कि मेल जोल से दूरी की हुकूमत की इक़दामात की खिलाफ वर्जी पर भी जुर्माने होंगे। पहली बार खिलाफ वर्जी पर 60, गलती दोहराने पर 120 पाउंड जुर्माना होगा। उधर स्कॉटलैंड पुलिस को इजाफी इख्तियारात तफवीज़ कर दिए गए हैं। पुलिस किसी भी शख्स से घर में से बाहर निकलने की वजह दरियाफ्त कर सकेगी। माकूल वजह ना बताने पर जुर्माना आयद किया जा सकता है। पुलिस के पास गैर जरूरी कारोबार बंद कराने का भी इख्तियार होगा। ख्याल रहे कि बरतानिया में कोरोना के मरीजों की तादाद 11,658 हो गई। वायरस से हलाकतों की तादाद 578 तक जा पहुंची। गुज़िश्ता 24 घंटों में 113 हलाकतें हुईं। NHS अब तक 1,04,866 अफराद के टेस्ट कर चुका है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 2,129 नए केसेस सामने आए। तिबी माहिरीन ने खबरदार किया है कि आइंदा 2 से 3 हफ्तों में वायरस का फैलाव बड़े पैमाने पर बढ़ेगा। दूसरी तरफ बरतानिया भर में NHS के अमले को खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। लोगों ने घरों से बाहर निकलकर खिड़कियों से 1 मिनट के लिए तालियां बजाईं। इसका मकसद अमले को बताना था कि हम उनकी खिदमात को कदर की निगाह से देखते हैं। ये कैंपेन एक योगा टीचर की जानिब से सोशल मीडिया पर शुरू की गई थी जो वायरल हो गई। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।